बहुत ही कमाल के प्याज अंडा आपके बनके रेडी होंगे। तो मेरे चैनल को एंड तक लाजमी देखा करें, मेरी वीडियो को एंड तक लाजमी देखा करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें। और प्लीज़ मेरी वीडियो को जो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है गाइस? ठीक है आप? अल्लाह का शुक्र, मैं भी ठीक ठाक खैरियत से और आप सब खैरियत से हैं। आप देख रहे हैं अपने किचन और मैं हूँ यास्मीन। आज की जो मैं रेसिपी आपसे शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही कमाल की, बहुत ही यूनिक सी वो रेसिपी वो है अंडा और प्याज की। आपने यकीनन ऐसा अंडा प्याज कभी भी खाया नहीं होगा, ना ही कभी बनाया होगा। और मेरा चैलेंज है पूरे यूट्यूब से कि इस तरह का अंडा प्याज कोई भी मुझे बना के दिखा दे, मैं से मान जाऊँ। तो चलें स्टार्ट करते हैं अंडा प्याज से। चलिए गाइस, आज बनाने लगे हैं अंडा और प्याज, वो भी मेरे स्टाइल में। सबसे पहले जो चीज़ें ऐड होनी मैं आपको दिखाती हूँ। एक बड़े साइज़ का आपने प्याज लेना, से चॉप कर लेना है। एक छोटे साइज़ के आपने शिमला मिर्च लेनी, इस तरीके से आपने कट कर लेना है। और 1 चम्मच आपने ले लेना है सोया सॉस। 1 चम्मच आपने सिरके का ले लेना है। 1 चिली सॉस ले लेना है चम्मच। तो 1 टमाटर ले लेना है। तो ये 3 अदद सब्ज़ मिर्चें हैं, कुछ अदरक मैंने इस तरह से कट की हुई है, और कुछ मेरे पास धनिया है और कुछ मेरे पास पुदीना है, दोनों को कट कर लिया। और 3 एग है मेरे पास। उसमें जो मसाले ऐड होने हैं वो है 1/2 चम्मच नमक का, और 1 चम्मच मिर्चों का, पीसी हुई लाल मिर्च, और 1/2 चम्मच हल्दी, और 1/2 चम्मच ही सफ़ेद मिर्च का पाउडर, और 1/2 चम्मच ही ज़ीरा, और 1/2 चम्मच ही काली मिर्च का पाउडर। चलें स्टार्ट करते हैं। चलें गाइस, हमने ऊपर अपना पैन चढ़ा लिया है माशाल्लाह से, बहुत ही खूबसूरत सा। इसमें 4 चम्मच मैं ऑयल के ऐड करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें, अब ऑयल हमारा गर्म हो चुका है और इस टाइम मैं इसमें प्याज ऐड कर दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीन करें आपने बहुत से प्याज और अंडा खाए होंगे बहुत बहुत तरीक़ों से, लेकिन आज जो मैं आपको तरीका बता रही हूँ ना, यकीन करें आप बनाएंगे तो आप बोलेंगे कि वाकई हमें कोई कमाल की रेसिपी मिली है। आप भी मेरे तरीके से बनाएं, बहुत ही ज़बरदस्त बनेंगे। ये प्याज थोड़ा सा कलर पकड़ लें फिर मैं आपसे मिलती हूँ। ये देखें गाइस, हमें बस यही कलर चाहिए था। तो हम इस टाइम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। सबसे पहले थोड़े से हमारे टमाटर हो जाए 1 मिनट के लिए, फिर आपसे मिलती हूँ। ये देखिए गाइस, 1 मिनट हो चुके हैं, हमें ये भी अच्छी तरह से अब भून चुके हैं टमाटर। इस टाइम मैं शिमला मिर्च जो मैंने कट की हुई थी वो ऐड करूँगी, और उसके बाद ये मसाले मैं ऐड कर दूँगी जो मैंने आपको दिखाए थे। अच्छी तरह से मिक्स कर लें। बहुत ही ज़बरदस्त था हमारा ये अंडा प्याज मसाला। तो मैंने नया लुक दिया है इसे रेसिपी को, शिमला मिर्च का एक नया टेस्ट दिया है। यकीन करें बहुत आपको पसंद आएगा। इसी टाइम हम इसमें चिली सॉस का चम्मच जो वो ऐड कर देंगे, और सिरका भी ऐड कर देंगे 1 चम्मच, और 1 चम्मच सोया सॉस का ऐड कर देंगे। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त, हर चीज़ अपनी जगह पे परफेक्ट लग रही है। ये देखें ज़बरदस्त सा। अब इसमें हम डाल देंगे 1 सब्ज़ मिर्च को कट करके डाल देंगे, और 2 सब्ज़ मिर्च को हम ऐसे छुरी से कट लगा कर डाल देंगे। तो थोड़ी सी अदरक जो मैंने कट की हुई थी वो इसमें ऐड कर दूँगी। उसी टाइम ये 3 एग में जो मैंने तोड़ के कटोरी में डाले हैं वो भी ऐड कर दूँगी। बिस्मिल्लाह। अभी एकदम से नहीं इसे मिक्स करेंगे। माशाल्लाह जी बहुत ही ज़बरदस्त है हमारे अंडा प्याज की रेसिपी, ज़बरदस्ती आपको मिलने वाली है। आप भी ज़रूर घर में ये बना के मेरे स्टाइल से ट्राई करें। बच्चों को बड़ों को बहुत ही पसंद आएगा ये। अब इसमें हम धनिया डालने की और पुदीना डालने की थोड़ी सी तैयारी कर लेते हैं, जब तक इसे 1 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। ये देखिए गाइस, आपको इस पैन में ऐसा ही होगा कि जैसे हमने इस पैन में देखा है। इसकी सारी खूबसूरती जो इस रेसिपी में है वो मिर्च की वजह से है। अब धनिया और पुदीना इसमें हमने ऐड कर दिया है। बहुत ही प्यारी खुशबू इससे आएगी, मज़ीद खूबसूरती हो जाएगी। और ये देखें तकरीबन 5 से 10 मिनट लगे हैं। 10
चलें गाइस, ये देखें हमारा अंडा प्याज न्यू स्टाइल में, मेरे स्टाइल में अब ये रेडी हो चुका है। तो अब प्लेट में इसे सर्व करते हैं। माशाल्लाह से मैंने प्यारी सी प्लेट पकड़ ली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीन करें आप ये घर में बनाएंगे ना तो बहुत ही आपको कमाल की इसकी रेसिपी, आपको पसंद आने वाली रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। ज़बरदस्त सी रेसिपी है। इसमें इतनी ज़बरदस्त सी खुशबू आ रही है ना शिमला मिर्च की, बल्कि एक एक मसाले का अलग अलग फ्लेवर आपको इसमें फ़ील होगा। ये देखें गाइस, अब हमने इसमें थोड़ा सा धनिया और पुदीना इसकी खूबसूरती को बढ़ाने के लिए इस पर ऐड करेंगे। ये देखें ठीक हो गया। तो थोड़ी सी अदरक ली मैंने, इस तरह मैंने कट करके रख दी। ये मज़ीद खूबसूरती के ऊपर खूबसूरती हो रही है। ये देखें, इस पर हम डाल देंगे थोड़ी सी चीज़ डाल देंगे। यकीन करें आप ये अंडा घर में बनाएं, प्याज अंडा, आपको ऐसा कमाल का पसंद आएगा इसका फ्लेवर। जो मैंने रेसिपी आपको बताई आपने भी वही चीज़ें इसमें ऐड करनी है। बहुत ही कमाल के प्याज अंडा आपके बन के रेडी होंगे। मेरी वीडियो को एंड तक लाजमी देखा करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें। और प्लीज़ मेरी वीडियो को, जो भी आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, आप मुझे कमेंट में बताया करें कि आपको मेरी कौन सी वीडियो पसंद आई है। और अच्छी अच्छी फरमाइशें करें, मुझे आपकी कमेंट का इंतज़ार होता है। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखें। कल मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ। कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।